17 जुलाई 2026 को इंडिया ने अपनी पहली हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च की, जो कि इंडियन रेलवेज़ के अकॉर्डिंग पूरी दुनिया की मोस्ट पावरफुल ट्रेन है, जिसकी पावर है 2400 किलोवाट की। ये ट्रेन पूरी तरीके से इंडिया में बनाई गई है और ये पोल्यूशन फ्री है, यानी कि इसमें धुएं की जगह वाटर वेपर्स निकलते हैं। इस ट्रेन में टोटल 8 पैसेंजर कोचेज़ हैं और ये हरियाणा के जिंद सोनीपत रास्ते पर चल रही है। इस ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड 75 किलोमीटर पर आवर है और इसमें 2 इंजन्स लगाए गए हैं ऑन बोथ साइड्स ऑफ दिस ट्रेन। ये इंडिया की चीपेस्ट बट कॉस्टलीस्ट ट्रेन है, जिसका टिकट ₹5 से शुरू होता है